अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जी मेरे घर की ये गोल्डन मियाँ साहब वाली मादी है। तस्वीर वाली इन्हें कहते हैं, वैसे हम इसे गोल्डन ही कहते हैं। आँख का शौक करें माशाल्लाह, और माशाल्लाह इसके पर का शौक करें। इंतहाई कीमती पर लगा है सर। पर का शौक करें और कमेंट्स में अपनी राय का ज़रूर इजहार करें कि आपको पर कैसा लगा। बहुत ही बैलेंस कबूतरी है। अब मैं बस शौक करवाने नहीं देती, क्योंकि कभी मैंने पकड़े नहीं हाथ में, तो इसलिए ये बुरा महसूस कर रही है।